हेलो एंड वेलकम बैक फ्रेंड्स, मैं हूं अमित। आप देख रहे हैं ट्रिक्स एंड टिप्स। तो आज के वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा आईफोन 6 का डिस्ट्रॉय करने का स्टाइल। तो चलिए वीडियो पे चलते हैं। और गाइज, आप लोग मेरा चैनल पे नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पास में घंटे को दबा के नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। तो जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा।